अरे राजू बेटा, ये बर्गर बिस्किट मुझे दे और ये कैंडी भी ला। नहीं दादाजी, हटो, बर्गर मैं बनाऊंगा। अरे राजू बेटा, हाथ जल जाएगा, हटो मैं बना देता हूँ। ठीक है दादा, ये शुगर कैंडी खाने में मजा आ रहा है। ठीक है, मुझे भी दे। नहीं दूंगा दादा, पूरा कैंडी मैं ही खा जाऊंगा। ठीक है प्यारे, खा जा, मगर एक मुझे भी दे। ठीक है दादा, ले लो, ये लो और ले लो। ठीक है, इसे जल्दी से बना देता हूँ, फिर इसे बर्गर के साथ खा लेना। दादा बर्गर दो, एक लाइक और सब्सक्राइब कर दूंगा।